नमस्कार। एकेएम इलेक्ट्रिकल HVAC में आपका स्वागत है। आज के टॉपिक पर हम लोग बात करेंगे थर्मोस्टेट के बारे में, ठीक है ना। तो थर्मोस्टेट पर हमारा पहले भी वीडियो बन चुका है, ठीक है ना। अब ये जो है हमारा दूसरा वीडियो बन रहा है थर्मोस्टेट पर, ठीक है। तो ये जो वीडियो बन रहा है थर्मोस्टेट का, ये हनीवेल का थर्मोस्टेट है, ठीक है। थर्मोस्टेट कई कंपनियां बनाती है और ज़्यादातर आपको हनीवेल का ही थर्मोस्टेट देखने को मिलेगा HVAC सिस्टम में, ठीक है। तो हनीवेल का थर्मोस्टेट है जिसका मॉडल नंबर हमें 6575A1000 है। इसका मॉडल नंबर यानी कि 6575A1000 इसका मॉडल नंबर है। तो ये थर्मोस्टेट जो है 220 वोल्ट पर चल रही है। और ज़्यादातर आप देखिएगा तो थर्मोस्टेट आप या तो 220 पर चलाएंगे या तो 24 वोल्ट पर चलाएंगे, ठीक है। 220 वोल्ट, ठीक है, या तो 24 वोल्ट, ठीक है। तो 24 वोल्ट देने के लिए ट्रांसफार्मर लगाया जाता है और जो है सिंगल फेज पर आप चला सकते हैं 220 वोल्ट पर, ठीक है। तो सबसे पहले ये जान लीजिए कि थर्मोस्टेट दो टाइप के होते हैं, ठीक है ना। एक डिजिटल और एक एनालॉग, ठीक है ना। तो ज्यादातर डिजिटल आ रहा है और एनालॉग जो है पहले से जो लगा है वो लगा है। अगर आप चेंजिंग करते हैं तो डिजिटल थर्मोस्टेट भी कहीं भी लग रहा है, ठीक है ना। थर्मोस्टेट के बारे में डिजिटल के बाद भी एक और थर्मोस्टेट आ गया है, ठीक है ना। एक और थर्मोस्टेट आ चुका है जिसका जो है गूगल नेस्ट थर्मोस्टेट, इस पर भी वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है ना। गूगल नेस्ट थर्मोस्टेट जिस पर वीडियो इस पर भी हम बना चुके हैं कि गूगल नेस्ट थर्मोस्टेट कैसे होता है। तो इसको मोबाइल से ऑपरेट करते हैं और डिजिटल और एनालॉग से जो है मैनुअली या रिमोट से कंट्रोल करते हैं, ठीक है। तो थर्मोस्टेट रूम का टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए लगाया जाता है, ठीक है। अब देखिए FCU से थर्मोस्टेट का कनेक्शन हम लोग यहाँ पर कैसे करते हैं ये आप देख लीजिए, ठीक है। अगर आप हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके हमको सपोर्ट जरूर दीजिए, क्योंकि हमारा चैनल नया है और 100% जो डायग्राम हम बता रहे हैं वो 100% सही है। चाहे कोई भी थर्मोस्टेट हो, आप जो है डायग्राम एक बार समझ लेंगे तो कहीं भी आपको किसी प्रकार का काम करने में दिक्कत नहीं होगी। जो भी HVAC इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड है वो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अब देखिए वीडियो को आगे आप शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि ये डायग्राम जो है हनीवेल थर्मोस्टेट का है, जो कि स्क्रीन पर शो ऑफ हो रहा है कि कैसा हनीवेल का थर्मोस्टेट होता है, ठीक है। अब देखिए उसमें ये पॉइंट लगे रहते हैं, ठीक है ना। यहाँ के L, यहाँ पर W/Y, चाहे Y/A, उसके बाद से GL, GN, GH, न्यूट्रल, RS, SC, SB, ठीक है ना। तो ये सब जो है क्या होता है थर्मोस्टेट में वायर कनेक्ट करने के लिए इतना जगह आपको दिया जाता है, ठीक है। इसमें आप वायर कनेक्ट कर सकें, ठीक है ना। जो कि स्क्रीन पर शो ऑफ हो रहा है, आप देख लीजिए कि किस प्रकार से जो है वायर कनेक्ट किया हुआ है, ठीक है। उसको हम इस डायग्राम में बताएंगे कि कौन सा वायर कहाँ जुड़ेगा और कौन सा वायर का कहाँ इसका शो ऑफ करना है और कैसे आपको लगाना है। एक बार डायग्राम बढ़िया से आप जान जाइएगा ना तो कहीं भी काम करने की जरूरत नहीं है। कहीं भी इंटरव्यू देने जाइएगा तो आपसे डायग्राम ही पूछा जाएगा, ये 100% गारंटी है, ठीक है। तो अब देखिए फर्स्ट में यहाँ पर L, ठीक है, L दिया हुआ है, ठीक है। उसके बाद से W/Y, Y/A, GL, GN, GH और न्यूट्रल, ठीक है। पहले यहां पर देख लीजिए, उसके बाद से RS, SC और SB, ठीक है। तो ये टोटल दिया हुआ है। इसमें जरूरी नहीं है कि यहाँ पर L, GL, GM, GH, न्यूट्रल ऐसे लिखा रहेगा, कहीं चेंजिंग भी रहता है। जैसे कहने का मतलब यहाँ पर हम L लिखे हैं तो कहीं कहीं R भी लिखा रहता है, ठीक है। तो उससे आपको घबराने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर GL, GN, GH लिखा रहेगा तो कहीं कहीं लिखा रहता है 1, 2, 3, ठीक है ना। कहीं L, M, H, ठीक है। तो इसका जैसे G को आप साइलेंट कर दीजिए। ये जानिए कि सिर्फ यहाँ पर लो, मीडियम और हाई, ठीक है। न्यूट्रल की जगह पे कहीं कहीं C लिखा रहता है, जो कि थर्मोस्टेट में ज्यादातर आपको ऐसे मिलते हैं, ठीक है। आपको ये समझाने के लिए हम आपको ऐसा ड्राइंग बनाए हुए हैं। उसके बाद से ये है रिमोट सेंसर का,
ठीक है ना। उसके बाद से ये जो है सेट बैक का है, ठीक है ना, रिमोट सेट बैक, ठीक है। और रिमोट सेंसर और रिमोट सेट बैक का ये जो है हमारा RSS भी ऐसे होता है, ठीक है ना। उसके बाद से अब देखिए फैन, ठीक है ना, कहीं कहीं सिंगल फेस का फैन रहता है, और उसके बाद से ये 3 फेस का। तो सिंगल फेस में देखिए क्या होता है कि ये कॉमन कर दिया जाता है, कॉमन में देके एक में सप्लाई दे दीजिएगा तो फैन चलेगा। और कहीं कहीं आप देखिए थर्मोस्टेट में सेट करना रहता है, या तो आप ऑटो मोड में कीजिए, ठीक है, और नहीं तो लो मीडियम हाई में फैन का आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। उसके बाद से देखिए सीजन के अनुसार यहाँ पर देखिए एक हीट वाल्व लगा हुआ है और ये कूलिंग वाल्व। जैसे देखिए क्या होता है कि एफसीयू में 2 वे वाल्व होता है, 3 वे वाल्व होता है, ठीक है ना, 1 में होता है। तो ऐसा जो है वाल्व लगा रहता है, जैसा वेदर होता है यानी कि मौसम जैसा रहता है वैसा ही थर्मोस्टेट में सिलेक्ट कीजिएगा। तो आपका जो है अगर कूलिंग में सिलेक्ट करते हैं तो कूलिंग में सिलेक्ट करते हैं तो Y1 पर सप्लाई देगा, ठीक है ना। अगर हीटिंग में सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर W और Y1। देखिए कलर कोड में आप जाइएगा तो कलर कोड कहीं भी कुछ भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं है कि जो कलर कोड जैसे आप हीटिंग का व्हाइट होते हैं, हीटिंग का व्हाइट होता है, येलो होता है कूलिंग का, तो जरूरी नहीं है। मान लीजिए कि अगर कलर कोड आपके पास है ही नहीं तो आप ये टॉपिक जानते रहेंगे तो आप कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हीटिंग का, जैसे हीटिंग का आप सिलेक्ट करेंगे तो हीटिंग वाला वाल चालू होगा, ठीक है ना। हीटिंग वाला वाल चालू होगा तो हमारा जो है एफसीयू जो है हीट में आपका रूम हीटिंग करेगा, ठीक है ना। जैसा कि आपको कंफर्टेबल जितना टेम्परेचर चाहिए उसके अनुसार आप सेट करेंगे। अगर कूलिंग में सेट करते हैं तो कूलिंग को सप्लाई देगा, ठीक है। तो कूलिंग को सप्लाई देगा तो कूलिंग वाला वाल्व जो है इसमें सप्लाई आएगा तो ये चलेगा। यहाँ पर जो है हम न्यूट्रल दिए हुए हैं, तो न्यूट्रल जो है हमारा जो है क्या होता है इस वाल हीटिंग में भी और कूलिंग में भी। ये जो है लाइन का सप्लाई है, लाइन यानी कि फेस, यानी कि 220 वोल्ट हम देते हैं यहाँ पर 220 वोल्ट। देखिए इतना वायर कैसे हो जाता है ये भी पहले जान लीजिए। जैसे एफसीयू से आएगा वायर 2 वायर आएगा, अब फैन का 4 गो वायर आएगा, ठीक है, फैन का 4 गो वायर आएगा, यानी कि 4 वायर जो है फैन का रहेगा। उसके बाद से यानी कि लो मीडियम हाई और न्यूट्रल, उसके बाद से रिमोट सेंसर रहेगा, ठीक है। उसके बाद से जो है सेट बैक का रहेगा। तो इतना वायर लेके आप एक थर्मोस्टेट में एक जगह अपने वाल में जो है इसको क्या करते हैं सेट करते हैं। तो सेट करने की वजह से जो है इतना वायर आ जाता है। आप जो है इसको कंट्रोल करेंगे, मैनुअल कंट्रोल करेंगे, रिमोट से भी कंट्रोल करेंगे, ठीक है। अब अगर नया में आप देखेंगे यानी कि एडवांस टेक्नोलॉजी में तो गूगल नेस्ट थर्मोस्टेट आता है जो कि आप मोबाइल से भी इसको कंट्रोल करते हैं, ठीक है। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सपोर्ट जरूर करें, उसको सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।